छोड़ दो ट्रेडमिल की जान यार, क्यों हर वक्त ट्रेडमिल पे चढ़े रहते हो, फिर टाइम भी जाया कर रहे हो। ट्रेडमिल भी कह रही होती है हमारी जान छोड़ दे। 3 एक्सरसाइज बताने वालों ट्रेडमिल से ज्यादा इफेक्टिव होंगी और टाइम भी आपका बचाएंगी। तो गौर से आपने देखना, आपका जिस तरह का फैट है वो बर्न होगा, बेली फैट, थाई फैट, आप देखिएगा सिर्फ एक दफा करके देखिएगा। नंबर 1 एक्सरसाइज आपने क्या करनी देखिए, ये 1 2, दूसरी एक्सरसाइज आपने क्या करनी है 1 2, तीसरी एक्सरसाइज आपने क्या करनी है 1, फुल ऊपर जमा मारनी है 2। ये 3 एक्सरसाइज करो, ट्रेडमिल को भी भूल जाओगे। जितने फैट है ना बर्न हुए तो मेरा नाम अब्दुल्ला नहीं, एक दफा ट्राई करके देखो, थैंक्स करोगे। ओके बाय।